हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नितिन शर्मा और मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल नितिन शर्मा व्लॉग पर। आज हम बात करेंगे कफ के बारे में, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि जो भी न्यू वीडियो मैं बनाऊँ वह सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे ही मौसम बदलता है वैसे ही कुछ बीमारी हर किसी को हो जाती है, जिनमें से सबसे कॉमन बीमारी है कफ एंड कोल्ड। अगर इस बीमारी का ठीक टाइम पे इलाज ना हो तो ये काफ़ी टाइम तक हमें परेशान करती है। खांसी गले में हो रही खराश और उत्तेजना की सहज प्रतिक्रिया होती है। असल में खांसी गले और सांस की नलियों को खुला रखने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। कुछ खांसी सूखी होती है और कुछ बलगम वाली। जब खांसी बहुत अधिक बढ़ जाती है तभी हम दवाई लेने की सोचते हैं। उससे पहले हम ऐसे ही टालम टोल करते रहते हैं, जिसकी वजह से खांसी काफ़ी बढ़ जाती है और हम खास के परेशान हो जाते हैं। बहुत बार ऐसे होता है कि आपने तेज़ खांसी एकदम से ही स्टार्ट हो जाती है। सर्दी, जुकाम, फ्लू या साइनस के संक्रमण के कारण होती है। ये आमतौर में 2 या 3 हफ्ते तक ठीक हो जाती है, लेकिन जो पुरानी खांसी होती है वो इतनी बढ़ जाती है कि उसको ठीक होने में महीनों लग जाते हैं। ऐसे में मैं आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक दवाई के बारे में बता रहा हूँ कि जिसको महज 1 हफ्ते पीने से ही जितनी भी पुरानी खांसी हो उसमें आराम आ जाएगा और फिर आपको बार बार खांसने से मुक्ति मिल जाएगी। उस आयुर्वेदिक दवाई का नाम है कफेश्वरी, जो ऊंजा कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, जिसमें 20 से ज़्यादा जड़ी बूटी मिली हुई है जो आपकी खांसी कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प करती है। जिनमें से मैं आपको खाली 11 ही जड़ी बूटी के बारे में बताऊंगा, जिनमें से सबसे पहले नंबर पे है अड़ूसी, दूसरा कंतकारी, तीसरा अजमो, चौथा उनाब, पांचवा कुमखला, छठा तलीसपत्रा, सातवां कुलिंजन, आठवां पीपली, नौवां भरंगी, 10वां जंगली प्याज और 11वां अरंदमूल। इनमें ऐसे ही प्रकार की और जड़ी बूटी मिलाई हुई है जिसके बारे में मैंने आपको बताया नहीं। आप एक बार कफेश्वरी ज़रूर इस्तेमाल करें। कैसे भी खांसी हो, सूखी या बलगम वाली, यह दोनों में काम करेगा और आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को ख़त्म करेगा। अब इसे इस्तेमाल कैसे करें वो मैं आपको बता देता हूँ। इसको दिन में 3 बार हल्के गर्म पानी से लेना है। 2 चम्मच हल्का गर्म पानी और 1 चम्मच कफेश्वरी दवाई। बच्चों के लिए 2 चम्मच पानी और 4 चम्मच दवाई बड़ों के लिए। यह दवाई किसी भी आयुर्वेदिक शॉप पर मिल जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। आपका दिन मंगलमय हो। और अगर आपने मेरा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। और मेरी यह वीडियो आपको अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। और मेरी यह वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें। थैंक्स, बाय बाय।